भाई टाइम दिया हुआ है। अरे 90,000 का। चलो गाइस 90,000 हो गए तो अभी लगा देते। तो मिशन जो है कंप्लीट हो गया। कोड मिल गया है। फर्स्ट कोड का मिशन है 90,000 का। सेकंड कोड आएगा। सेकंड को देखिए कितने कैसे चल रही है। और आगे नहीं बाद में होगा। क्योंकि देखो इधर टाइम दिखा रहा है 2 घंटे का बाद होगा। कल होगा।